आई एम दीप्ति योर फ्रेंड। आई होप आपकी स्किन ग्लो कर रही होगी और आपके हेयर शाइन कर रहे होंगे। आज के वीडियो में मैं आपको एक हेयर मास्क के बारे में बताऊंगी जो आपके हेयर्स पर एज अ कंडीशनर वर्क करेगा, हेयर फॉल को कंट्रोल करेगा और साथ ही साथ हेयर ग्रोथ को भी प्रमोट करेगा। पहले मुझे बिलीव नहीं हुआ था, पर जब मैंने इस पर स्टडी की और इसे यूज किया तो मैं शॉक्ड रह गई कि ये इतना इफेक्टिव है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हाफ कप राइस लेंगे और इसमें 1.5 कप पानी डाल देंगे और 1 घंटे के लिए छोड़ देंगे। मैं प्रेफर करती हूँ कि मैं 24 आवर्स तक इसे ऐसे ही रखूँ। आप चाहें तो 1 घंटे बाद भी यूज कर सकते हैं। जब राइस ऐसे टूटने लगे तो आप इसे यूज कर सकते हैं। चेक करने के बाद इसे मिक्सर ग्राइंडर में पीस लें। पीसने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा। पीसने के बाद इसे अच्छे से छान लें। छानने के बाद आपको जो ये पानी मिलेगा हम उसे अपने बालों पर लगाएंगे। सबसे पहले अच्छे से हेयर वॉश कर लें और कंडीशनर का यूज ना करें। आई एम 100% श्योर कि इस रेमेडी को यूज करने के बाद आप कंडीशनर भूल जाओगे। गाइज यू मस्ट हैव टू ट्राई दिस। मैं तो इसे रेगुलर यूज करूंगी, आप भी जरूर यूज करना। इन्हें ऐसे ही लगाकर 1 घंटे के लिए छोड़ दें। 1 घंटे बाद नॉर्मल वाटर से रिंस आउट कर दें। इस प्रोसेस को आप हफ्ते में 2 बार जरूर यूज करें। आपको बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट मिलेगा। मुझे मेरे बाल बहुत ही सॉफ्ट फील हो रहे हैं और थोड़े थिक भी फील हो रहे हैं। आई नेवर थॉट कि ये ऐसा रिजल्ट देगा। सो गाइज आई होप आपको इस वीडियो से कोई हेल्प मिली होगी। ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है गाइज, प्लीज़ इसे यूज़ कीजिएगा। मैं तो रेगुलर यूज़ करूँगी, आप भी यूज़ करिएगा और कमेंट में अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ लाइक सब्सक्राइब करते जाइएगा और हाँ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय।